हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल जिसका नाम है लेजेंड टॉयज वर्ल्ड। आइए शुरू करते हैं। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ट्रैक रेसिंग कार को। अब मैं आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। ये है हमारी रेसिंग कार और इस बॉक्स के अंदर ट्रैक्स है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये है लॉन्चर और बाकी सारी ये ट्रैक्स हैं। अब मैं आपको असेंबल करके दिखाता हूँ। ये फुल ट्रैक हमारा रेडी हो गया है। अब मैं आपको इसके अंदर गाड़ी लॉन्च करके दिखाता हूँ। आपने देखा ही होगा ये रेसिंग ट्रैक कितना कूल है। ऐसी कूल ड्रेस और देखने के लिए मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट कीजिएगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। थैंक यू।